हेलो एवरीवन, वेलकम टू मेडिसिन वर्ल्ड। मेडिसिन वर्ल्ड में आपका स्वागत है। तो आज का टॉपिक है एक बेहतरीन कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है पेरिटोन CS। यह गैलेस्को का निर्माण किया हुआ ब्रांड है। पेरिटोन CS यह एक ड्राई कफ सिरप है जिसका कंपोजिशन है क्लोरोफेनिरामाइन मैलेट विथ डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड। आप जानते हैं इसका इस्तेमाल के बारे में कि किन लक्षणों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल बहती नाक, छींकने और गले में जलन के कारण होने वाले खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह मार्केट में आसानी से मिलने वाली कफ सिरप है जो कि 100 ml में आपको मिल जाएगी। बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। इसको ज़्यादा खांसी रहने पर दिन में 10 ml 3 बार ले सकते हैं, या फिर आपको अगर कम खांसी है तो 10 ml दिन में 2 बार भी इसे ले सकते हैं। लेते समय इसको अच्छे से हिलाकर इसको ले। अगर खांसी लंबे समय से है तो अपने डॉक्टर से अवश्य मिले और डॉक्टर के सुझाव अनुसार ही उसका डोज ले। अब जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। कुछ लोगों को मुंह, गले, नाक में सूखापन, उनिंदापन, धुंधली दृष्टि, कब्ज, चक्कर आना, इन दुष्प्रभावों का अनुभव हो सकता है। इन दुष्प्रभावों को ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती है, ये धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं और कुछ लोगों के अंदर ही ऐसे लक्षण पाए जाते हैं। लेते समय अगर ये दुष्प्रभाव लंबे समय तक बने रहते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। टेक केयर, स्वस्थ रहे, मस्त रहे।